इमेजिन करो कल तुम्हारी फेवरेट टीम का मैच था और वो टीम वो मैच जीत जाती है, लेकिन तुम किसी कारण की वजह से वो मैच नहीं देख पाए और आज तुम फ्री होकर उस मैच की हाईलाइट देखने लग जाते हो और हाईलाइट में तुम्हारी टीम बहुत बेकार खेल रही होती है। पहले ही 6 ओवर में 2-3 विकेट गिर जाती हैं। अब बताओ क्या तुमने टेंशन लिया? क्या तुम्हारा दिमाग खराब हुआ कि यार मेरा टीम हार रहा है? नहीं ना, क्योंकि तुम्हें पहले से ही पता था स्टार्टिंग में चाहे जो मर्जी हो लेकिन एंड में अपनी ही जीत होगी। तो मेरे भाई जिंदगी को भी इसी विश्वास पर जियो ना, चाहे अभी कुछ भी हो रहा हो, चाहे अभी कितनी भी मुश्किल आ रही हो, लेकिन एंड में जीत तुम्हारी ही होगी।